चलाने वालों की अब खैर नहीं है। ऐसे लोगों को जुर्माना तो देना होगा, साथ ही गाड़ी भी जब्त हो सकती है। गोली चलने जैसी आवाज करने वाली मोटरसाइकिल के खिलाफ ट्रैफिक पुलिस ने कार्रवाई शुरू की है। बुलेट और दूसरी बाइक के साइलेंसर में चेंज कराकर कुछ लोग उसकी आवाज गोली और फटाके फोड़ने जैसी करा लेते हैं। इन पर अब लगाम कसी जा रही है। 10 दिन में इंदौर ट्रैफिक डीसीपी ने शहर में 10 टीम के 60 यातायात पुलिस कर्मचारियों और अधिकारियों की क्यूआरटी बनाई है। इन टीम ने गुरुवार शाम तक 300 से अधिक चालान किया और वाहनों को जब्त कर उनका चालान बनाया, जो कि कोर्ट के माध्यम से ही भरा जाता है। इसके बाद भी चालक नहीं सुधरा तो जिसके नाम पर गाड़ी होगी उसका लाइसेंस निरस्त करने की कार्रवाई की जाएगी।